नमस्कार, सुप्रभात। आज हम लोग एक ऐसी बीमारी की चर्चा करने जा रहे हैं जो होता तो किसी और को है, लेकिन परेशान वो होते हैं जिनको ये बीमारी नहीं होती है। वो सिर्फ परेशान ही नहीं होते हैं, उनकी पूरी रात की नींद खराब हो जाती है। आस पड़ोस लोग उनसे चिढ़ते हैं, घर के लोग भी उनसे परेशान रहते हैं, और रात्रि में तो खासकर जब सोने का समय आता है तो ये बीमारी घर में जितने भी लोग हैं उनको परेशान कर देता है। लेकिन जिनको ये बीमारी है वो परेशान नहीं होते हैं। जी हाँ, मैं आज चर्चा कर रहा हूँ स्नोरिंग का, खर्राटे का। खर्राटा एक ऐसी बीमारी है जो आजकल बहुतायत मात्रा में आप कहीं भी देख सकते हैं। इससे आप भी पीड़ित होते होंगे, झेलते होंगे। इस बीमारी से न सिर्फ समाज में जिस व्यक्ति को खर्राटे आती है उनकी पोजीशंस बहुत ही खराब रहती है, उनके आसपास लोग सोना नहीं चाहते हैं और उनसे दूर रहना चाहते हैं। घर में इसके कारण से तनाव भी हो जाता है, पति पत्नी में झगड़े हो जाते हैं, यहाँ तक कि विदेशों में तो इंडिया में भी तलाक तक की नौबत हो जाती है। तो ये हम चर्चा कर रहे हैं कि स्नोरिंग, खर्राटे होता क्यों है। खर्राटे के बहुत सारे कारण हैं। पहला कारण है आपकी वजन बहुत ज्यादा हो गई हो। दूसरा है आपकी नाक या गले में प्रॉब्लम हो, जीभ में प्रॉब्लम हो तो खर्राटे आती हैं। आपकी खान पान ठीक नहीं हो, गलत चीजों की खाने और पीने की आदत हो तो ये बीमारी भी आपको हो सकती है। मोटे मोटे तौर पे ये है। वैसे जो दिन व्यक्ति ज्यादा सोता है उसको भी ये बीमारी होती है। दिन सोने में सोते हैं आप, इसको कम कीजिए, मोटापे को कम कीजिए। तो इस बीमारी पर हम चर्चा करेंगे कि कैसे ठीक करेंगे। तो इसके लिए मैं जो आपको एक्सरसाइज बताने जा रहा हूँ वो पहली एक्सरसाइज इस प्रकार है। इसे आप डेली सुबह और शाम को कीजिएगा तो आपकी बीमारी बहुत जल्द ठीक हो जाएगी। लेकिन डेली प्रतिदिन आपको करना होगा। भाई सबसे चलते हैं, पहला एक्सरसाइज स्नोरिंग को ठीक करने के लिए क्या करेंगे। तो सबसे पहले आपको इस तरह से सो जाना है, लेट जाना है। लेटने के बाद एक लंबी सांस खींचना है आपको। सांस खींचने के बाद दोनों हाथों को इस तरह से अंगूठे पे चढ़ाकर कमर के नीचे रखना है और सांस खींचना और इस तरह से शरीर को उठाएंगे और इस तरह से इस स्थिति में आने के बाद नॉर्मल ब्रीदिंग अपना करते रहेंगे। यहां देखिए आपके थ्रोट, गर्दन के पास तनाव होता है, छाती ऊपर जाती है, फेफड़े खुल जाते हैं और गर्दन के पास तनाव शुरू हो जाता है। आपको ये पता होना चाहिए कि जब हम सांस खींचते हैं तो गले में टिश्यू होते हैं और जीभ के अंत में भी टिश्यू होते हैं, नाक के अंदर भी टिश्यू होता है। वही टिश्यू जब सांस हम खींचते हैं और उससे जब हमारी सांस टकराती है तो वो उसमें कंपन होती है और वही कंपन खर्राटे के रूप में आवाज बाहर व्यक्ति को सुनाई देती है। ये टिश्यू जब खराब हो जाती है तभी कंपन होती है। तो इस तरह से यदि हम इस पोजीशन में आकर इस एक्सरसाइज को करें तो गले, जीभ की जो टिश्यूज हैं उसकी टोनिंग हो जाती है, उसकी एक्सरसाइज हो जाती है, ब्लड पहुंचती है और उसकी टोनिंग वो सक्रिय हो जाता है, वो जो शिथिल पड़ी रहती है, बहुत ज्यादा जो खराब हो जाते हैं उसकी टोनिंग आने से वो टिश्यूज अच्छी हो जाती है। फिर आस्ते आस्ते आपकी खर्राटे बंद हो जाएगी। इस स्थिति में आने के बाद आप मैक्सिमम जितना देर रुक सकते हैं रुकिए, ब्रीदिंग नॉर्मल लेते रहिए। ध्यान रहे कम से कम आपको 5 से 10 मिनट तक आस्ते आस्ते समय को बढ़ा के आपको
ले जाना है, तभी जाकर आपको फायदे पहुंचेंगे। इस स्थिति में आप इस एक्सरसाइज को आप सुबह भी कर सकते हैं और रात्रि में भोजन के पहले इसको कर लीजिए, फिर भोजन कीजिए, तब आप सो जाइए। तो ये एक्सरसाइज था। यदि इस तरह से करने में आपको दिक्कत है तो इसके लिए कुछ उपाय करके आप इजी में भी इसको कर सकते हैं। इस तरह से घर में आपके पास तकिया हो तो 2 तकिया या गोल वाली तकिया हो, इस तरह से आप लगा लीजिए और इसको ठीक जहां पे आपकी चेस्ट है, चेस्ट की दिशा के नीचे आपको इसको रखना है। इस तरह से गर्दन आपका नीचे जाना चाहिए और फिर आपको सांस खींचना है। ध्यान। तो इस तरह से आप स्थिति में चले जाइए। तकिए का सहारा ले सकते हैं, बिना तकिए या कोई ब्लॉक लकड़ी का रख के भी कर सकते हैं। तो आपके देखिएगा गले के पास तनाव होता है, थ्रोट में वर्टिकल आपकी एक्सरसाइज पहुंचती है, जिससे थ्रोट के अंदर जो भी टिश्यू होते हैं उसकी टोनिंग शुरू हो जाती है। सांस फेफड़े में ज्यादा जाएगी, खुल जाएगी, ब्रीदिंग आप नॉर्मल तरीके से लेते रहिए। पैरों की स्थिति आप इसको सीधा भी कर सकते हैं, मोड़ के भी रख सकते हैं, हाथों को कंफर्ट स्थिति में जैसे भी आप रखना चाहें रख सकते हैं। लेकिन इस स्थिति में कम से कम आपको शुरुआती दौर में 5 मिनट तक इस तरह से रख करके ब्रीदिंग आपको लेते रहना है। तो न सिर्फ आपके थ्रोट के टिश्यू की टोनिंग होगी, बल्कि जीभ के निचले भाग में भी जो भी टिश्यू रहते हैं वो आपके गलत खान पान के कारण जो टिश्यू सक्रिय भूमिका अदा करना छोड़ देते हैं, बहुत मुलायम हो जाते हैं, उसकी भी टोनिंग हो जाएगी। और जब एक बार टोनिंग होने शुरू हो जाएगी तो जब भी आप श्वास खींचेंगे तो वो टिश्यू और हवा में जब टकराएगी तो कंपन नहीं होगा और फिर आपके खराटे निकलने आहिस्ते आहिस्ते बंद हो जाएंगे। तो ये एक आसन था, इसको आप प्रतिदिन कीजिए, सुबह में भी कर सकते हैं और शाम में भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप चाहें तो फिर श्रवण आसन भी कर लीजिए, उससे भी गले में जो भी प्रॉब्लम है, सांस संबंधी की रुकावट है, थ्राइड ग्लैंड्स है, वो भी सक्रिय और अच्छी हो जाती है। तो ये श्रवण आसन कुछ देर कर लिया कीजिए। कम से कम 2 से 3 मिनट तक जरूर कीजिए, ज्यादा कीजिए तो अच्छा है। और इस आसन के करने के बाद आप सेब की तरफ बैठ जाइए, सिंहासन की तरफ बैठ जाइए और जीभ को बाहर निकाल लीजिए, सांस खींच के जीभ बाहर निकालिए और सेब की तरह सांस को बाहर फेंकिए गर्जना के साथ। ध्यान रहे, यहां से हम निकालेंगे तो हमारी आंखें जो होना चाहिए ठीक नाक के ऊपर की ओर रहे। तो ये भी कम से कम 1 मिनट 2 मिनट आसन कर लीजिए और उसके पश्चात आप को भ्रामरी प्राणायाम भी कर लेना चाहिए सिंपल वे में।
20 से 25 बार जरूर कीजिए। तभी जाकर संपूर्ण बॉडी में श्वास प्रक्रिया आपकी सही हो जाएगी, खराटे दूर होने लगेंगे। साथ ही साथ इस चीज का ध्यान रखिए कि आपकी शरीर का वजन कम करना है, गर्म पानी पीजिए और एक चीज पे खास कर ध्यान दीजिए, रात्रि में जब भी आप सोएं इस तरह कभी भी ना सोएं। इस तरह से चित होकर जो भी व्यक्ति रात में सोएंगे उनकी खराटे की प्रॉब्लम आहिस्ता आहिस्ता शुरू हो जाएगी, क्योंकि इस तरह से सोने से गर्दन की जो टिश्यू है सिकुड़ कर एक जगह चले जाते हैं और वो सांस जब हम खींचते हैं तो उससे टकराते हैं और वही खराटे की आवाज बाहर निकलती है। तो चित सोने की आदत है आपको, तो चित सोने की आदत को छोड़िए। आपको बाएं करवट या दाएं करवट सोने की आदत डालनी पड़ेगी। इस तरह से आप सोइए करवट लेकर। सबसे अच्छा सोने का तरीका है करवट लेकर। इससे टिश्यू थोड़ा अलग हो जाते हैं, जीभ की पोजीशन सही रहती है, इसलिए जब भी सांस खींचेंगे तो उसमें ज्यादा रुकावट नहीं आएगी और टिश्यू का भी टर्नअप शुरू रहता है। इसमें ये तो आपका दाहिने करवट है, चाहे तो आप बाएं करवट भी सो सकते हैं। कोई भी करवट, हाँ किसी को एक आदत रहती है कि चित सोने की आदत है और आप एक्सरसाइज के तौर पे शुरू कर रहे हैं कि करवट लेके सोना है, तो करवट लेके जब आप सोते हैं तो रात्रि में हो सकता है आपकी आदत के कारण ये चित्त फिर खो जाए अपने आप। तो जब भी रात्रि में सोएं तो आप कोई भी बॉल का टेनिस बॉल लेकर आपने ठीक पीठ के पीछे इस तरह से रख दीजिए, क्योंकि जब भी आपकी रात में फिर करवट होगी, बदलेंगे, चित होने की कोशिश करेंगे तो आपकी ये गड़ना शुरू हो जाएगा, नीचे से गड़ने लगेगा, गड़ेगा तो फिर ऑटोमेटिक फिर आप साइड में चले आएंगे। तो इस तरह से अपने सोने की आदत को सुधार के भी अपनी खराटे को आप दूर कर सकते हैं। तो ध्यान है, आज आपने हमको जो भी सिंपल एक्सरसाइज बताया उसका अभ्यास 15 से 20 मिनट तक सुबह और रात्रि भोजन से पहले जरूर कीजिए। आप देखिएगा 20 से 25 दिन कीजिए, आपका खराटे कम होना शुरू हो जाएगा और दूसरे परेशान होने से आपसे बच जाएंगे। साथ ही आपको जो समाज में लोग एक दूसरी नजर से देखते हैं खराटे लेने वाले को, तो फिर आपको लोग आपके व्यक्तित्व में भी निखार आएगा, आप में आत्मविश्वास आएगा। तो खराटे को दूर करने के लिए एक्सरसाइज कीजिए और समाज को अपने समस्याओं से दूर कीजिए। बहुत बहुत